क्या आपको पता है कि लायरा बर्ड नामक एक चिड़िया होती है और ये चिड़िया लिटरली किसी भी साउंड को मिमिक कर सकती है। मतलब जो भी आवाज इसको सुनाई देगा उसको मिमिक कर देगी। यकीन नहीं हो रहा? खुद सुन लो। देखा, मतलब इसने हर एक चीज का आवाज निकाल दिया जो इसने सुना था। अब आप ये सोचो, ये चिड़िया कभी हिंदुस्तानी भाव से टकरा गई तो कैसा नजारा होगा। आओ देखते हैं। पहली फुर्सत में निकल, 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 पहली फुर्सत में निकल। चलो इनको लड़ने दो, आप वीडियो को लाइक कर दो।